साइनस, नाक बहना, जैसे बच्चों का बहता है और बड़ों का ही बहता है। जो सीजनल मौसम जब बदलता है उसमें खांसी और ज़ुकाम ये आम तौर पर हर किसी को घेर लेता है और उसके साथ में अनेक बीमारियां और भी आ जाती हैं। इसमें साथ में नाक की हड्डी बढ़ जाती है जिसका कि ऑपरेशन कराना पड़ता है, लेकिन ऑपरेशन के बाद में फिर वह नाक की हड्डी बढ़ जाती है। तो इन सब के उपचार के लिए, इनको सब को ठीक करने के लिए भस्त्रिका नामक प्राणायाम है, जिसको कि करने से वो हमारी नाक बहना, साइनस, माइग्रेन, सीजनल जो मौसमी खांसी जुकाम हो जाता है वो समाप्त हो जाता है और नाक की हड्डी जो बढ़ती है वो भी रुक जाती है और वो भी इसमें ठीक हो जाती है। तो ये क्रिया ऐसी रामबाण है, एक हमारी योगी क्रियाओं में हमारे ऋषि मुनियों ने जो एक ये धरोहर हमें दी है, तो इसको संभाल के भी रखना है। तो इसके लिए हम सबसे पहले ये जो दो बीच की उंगली हैं, इंडेक्स फिंगर और बड़ी फिंगर को मोड़ लेते हैं, अंगूठे को ऐसा खड़ा रखते हैं और ये हमारी जो अनामिका है, रिंग फिंगर है, इसको रखते हैं। रिंग फिंगर लेफ्ट नोज़ पे जाती है और ये अंगूठा है ये राइट पर रहता है। इसका पोज ये रहता है। इस तरह से हम इसको बारी बारी करते हैं नासिका को। इसमें हम जब नासिका को इसको हम दाहिनी ओर से शुरू करते हैं, तो ये जो अनामिका उंगली है इसको हम यहाँ पर रखते हैं, जो नाक का ये हड्डी होती है और इसके बाद में पिलपिला शुरू हो जाता है, वहाँ पर रखते हैं, न कि यहाँ आगे इस तरह से मोड़ के, क्योंकि इसमें ज़्यादा नाक के ऊपर प्रभाव पड़ता है, वह ठीक नहीं होता है। तो इसलिए यहाँ इसके पास में उंगली रखे और तेज़ी से, बहुत जितना भी क्षमता हो सकती है उतना तेज़ी से हम श्वास को बाहर निकालते हैं और छोड़ते हैं बहुत ताकत के साथ में। जिस प्रकार से हम छींक मारते हैं और उसमें पूरी ताकत लगती है, उसी प्रकार से इस क्रिया को भी करते हैं। इसको राइट से शुरू करना पड़ता है, लेफ्ट नोज़ को बंद कर लेते हैं इस प्रकार से, और इस तरह से तेज़ी से इतनी आवाज़ के साथ में हमें करना चाहिए। इस क्रिया को एक साइड से 40 दफ़ा करें, 40 मरतबा, और इसी प्रकार से राइट नोज़ को ये अंगूठे के साथ में इसको ऊपर से बंद कर लें, जो नाक की मोटी हड्डी है उसके ऊपरी भाग से करते हैं, और इसी प्रकार से 40 बार लेफ्ट हैंड साइड से इस क्रिया को करना है। अब ये दोनों तरफ से करने के बाद में, इसके बाद में थोड़ा सा उसमें हल्का सा एक दो श्वास के लिए आप रेस्ट कर लें, क्योंकि श्वास, हमारी सांसों की गति है वो ज़्यादा तेज़ हो जाती है। उन सांसों को हम सामान्य करते हैं। 3-4 लंबे गहरे श्वास लेने से सांस सामान्य हो जाते हैं। फिर इसी क्रिया को दोनों दाएं बाएं बारी बारी से, एक बारी इधर से एक बारी इधर से, और इसी प्रकार से उंगलियों की पोजीशन ऐसी रहेगी। अनिमा के लेफ्ट हैंड साइड में जाएगी ये फिंगर और राइट साइड में ये हमारा अंगूठा इस पर नासिका पर जाता है।
इसको अब दाएं बाएं से भी करते हैं। इस प्रकार से ये दाएं बाएं से हमारा 20-20 मरतबा करके 40 दफ़ा इसको दाएं बाएं से करते हैं, ताकि जितना भी आपके मस्तिष्क के अंदर है, कोई साइनस, आपकी कोई माइग्रेन, कोई मलगम या कोई भी आपकी मुकस वगैरह इसमें घुसा हुआ है, तो सब हमारा साफ़ हो जाता है और हमें माइग्रेन से, सिर दर्द से मुक्ति स्वतः ही मिल जाती है। फिर इसी क्रिया को पूर्ण भस्त्रिका बोलते हैं। जैसे लोहार की धौंकनी चलती है, इस प्रकार से दोनों नासिकाएं चलनी चाहिए, और बाकी जो दाएं बाएं करते हैं वो भी हमारे जैसे लोहार की धौंकनी काम करती है, तो उस प्रकार से इसका धौंकनी की तरह हमारा ये नासिका चलनी चाहिए। अब दोनों नासिकाओं से एक इकट्ठे करेंगे। इस प्रकार से हम 40 दफ़ा दाएं से बाएं, दाएं बाएं 40-40 दफ़ा, और 40 दफ़ा दाएं बाएं, और पूर्ण भस्त्रिका 40 बार। इस तरह से 40-40 80, 80 और 40 120 और 40 160 बार हमारा टोटल यह क्रिया हो जाती है। इसको इतना करें। नए साधक होते हैं, क्योंकि उनके लिए पॉसिबल इतना नहीं हो पाता, इसलिए अपना 20 या 10 जो आपकी क्षमता है अपनी क्षमता अनुसार करें और इसको बढ़ाते जाएं। आपके माइग्रेन, साइनस, नाक की बड़ी हुई हड्डी, जो सीजनल हमें खांसी जुकाम हो जाता है, तो ये करने से उनसे हमें मुक्ति मिलती है। जो साइनस है, जो माइग्रेन है, नाक की हड्डी बढ़ना है, इसका जो दर्द है, इसकी समस्या आपकी 7 से 10 दिन के अंदर इस क्रिया को करने से आपको आराम मिल जाएगा, और निरंतर अभ्यास करने से आपकी साइनस, माइग्रेन, नाक की हड्डी बढ़ना, और जो सीजनल जो मौसम जब बदलता है, सर्दी या गर्मी आती है, तो उन चीज़ों से हमें मुक्ति मिल जाती है। तो इसको इस प्रकार से नियमित रूप से आप हमेशा कर सकते हैं। गर्मी के अंदर थोड़ा सा इसकी जो अवधि है वो आप कम कर सकते हैं। अन्यथा जैसे दिल्ली के अंदर पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, शहर में पॉल्यूशन है, तो पॉल्यूशन के लिए भी ये बहुत रामबाण है, क्योंकि जो हमारे नासिका के अंदर जो इसमें हमारे जो बाल रहते हैं, जो हेयर रहते हैं, तो वो कमज़ोर पड़ जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर पॉल्यूशन घुस जाता है। तो इस प्रकार से इसको सर्दी और गर्मी में भी करने से हमारे जो नासिका के जो बाल हैं उनको एक हमारी रेजिस्टेंस पावर हमारी बढ़ जाती है, उसकी क्षमता बढ़ जाती है, गतिरोधक शक्तियाँ बढ़ जाती हैं, क्योंकि ये शहर के लिए बहुत ही अति आवश्यक है। नहीं तो हमें जो सर्दी जुकाम और जो सीजनल हैं पॉल्यूशन है वो हमें असर करता रहेगा। और क्योंकि सारी जो हम ऑक्सीजन लेते हैं नासिका के द्वारा लेते हैं, अगर हम नासिका को अपना ठीक रखेंगे, जो हमारे इसमें बाल रहते हैं इसकी क्षमता हम बढ़ा देते हैं, तो आपको यह दूसरी बीमारियों से भी मुक्ति दिलाती है।